ये रहा गाजल, ये रही हमारी ब्रांच फ्रैंक क्रॉस। ये रहा विक्रम, ये हमारा जो है पुराना 2742 है। दोनों का मॉडिफाई जो एक ही किया था हमने। एक स्टेपनी में दोनों भाई जो है चल रहे हैं। हेलो अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू द चैनल इमरान एक्सप्रेस। आई होप आप सब अच्छे होंगे, बढ़िया होंगे। तो करते हैं आपको और सभी को अपने यूट्यूब चैनल पे वेलकम और करते हैं ब्लॉग स्टार्ट। तो आज तकरीबन 1 साल के बाद आपके भाई फिर से ब्लॉग में आ गया है। और आज की जो लोकेशन है हमारी वो है मालदा डिस्ट्रिक्ट, मालदा यानी गाजल। तो चलते हैं सफ़र पे, आगे बाकी बात जो है वो आगे करते हैं। तो इसी वजह से हमने जो है ब्लॉग स्टार्ट किया है, क्योंकि बहुत दिन से मन हो रहा था। तो हमारा जो ड्राइवर है विक्रम, वो ही बोल रहा है इमरान भैया ब्लॉग स्टार्ट करो, ब्लॉग स्टार्ट करो। तो थोड़ा अपने को भी खुशी होता है जब हमने ब्लॉग स्टार्ट करते हैं। और ऐसे तो रास्ता घाट सब चीज़ पता ही है, मगर चलो आज जो अगला साल जो हमने ब्लॉगिंग छोड़ा था, इस बार जो है इस रमज़ान पे ही, मतलब पूरा तकरीबन 1 साल के बाद हमने ब्लॉग स्टार्ट किया है। बाकी ये महीना, उसके बाद फिर रमज़ान का महीना, फिर कंटिन्यू ब्लॉगिंग आएगा आपके पास। क्योंकि मैं थोड़ा कुछ प्रॉब्लम की वजह से मैं ब्लॉग पे नहीं आ रहा था, तो अब कंटिन्यू जो है अब आपके पास जो है डेली ब्लॉग आएगा। बहुत हमारा स्टेप भी रहेगी हमारे दूसरे गाड़ी पे, जो हमारे विक्रम जो है उसके पास। चलो आपको दिखाते हैं, उसे स्टेपनी लेना है, उसके बाद फिर निकलना। क्योंकि आज मॉर्निंग के टाइम पे, अब देखो भाई सारा दिन तो खाने पीने का कोई झमेला है नहीं, कोई दिक्कत नहीं है। तो अभी क्या है कि अब हमें फजर का नमाज़ पढ़ने के बाद ही हमें निकलना पड़ेगा। देखिए अब नमाज़ छोड़ के जाने का मन होता नहीं है। अब आधा घंटा 1 घंटा जो है खुद को एडजस्ट कर लेना पड़ता है। तो चलो फिर करते हैं और विक्रम से भी आपको मिलाते हैं। ये रहा विक्रम, ये हमारा जो है पुराना 2742 है। दोनों का मॉडिफाई जो एक ही किया था हमने। अब इनसे लेना स्टेपनी। ये हो गया हमारा स्टेपनी। एक स्टेपनी में दोनों भाई जो है चल रहे हैं। देखो पहलवान को हल्का गिरा दे है, बस थक। तो भाई स्टेपनी ले लिया है, क्योंकि स्टेपनी छोड़ के काम नहीं बनता है। क्योंकि रास्ता में प्रॉब्लम से अच्छा है। चलो फिर आप चलते हैं। पहुंच गए भाई इस्लामपुर बाईपास। अब जो है ये बाईपास वाली जो काम है बहुत अच्छा करके किया है। अब मैं आ गया रसाखोवा सोलपाड़ा वाला जो रोड है उस पे, क्योंकि हाईवे छोड़ने के बाद अब ये पकड़ के सीधा एक पॉइंट वहाँ खाली करना है रसाखोवा में। उसके भाई अब रायगंज जो है खाली कर रहे हैं, अब निकल गए हैं। देखो अपने इंडिया के फ्लैग। रायगंज खाली करके निकल गया भाई। अब रायगंज बाईपास में, ये रही बाईपास। ये अभी चाचल है, चाचल को खाली करते हैं। क्योंकि हमारा जब भी चक्कर निकलता है तो इसमें 4 पॉइंट, 3 पॉइंट, 6 पॉइंट, कभी कभी 12 पॉइंट भी ले लेना पड़ता है, क्योंकि माल नहीं रहने पे निकलना पड़ता है उसको। और बाकी अभी 2 पॉइंट बचा है, तो इत्मीनान से देते हैं। उसके बाद फिर गाजल में जाने के बाद थोड़ा अफ्तारी का जो सामान वगैरह होता है वो थोड़ा लेंगे। अब मैं आ गया चाचल वाला रोड में, जो इटाहर से कटता है। क्योंकि हाई रोड छोड़ने के बाद मैं आ गया गांव वाला रोड पे। देखो भाई सबसे अच्छा जगह, मतलब शांति का जगह जो है
ये आशापुर वाला जो है, यहाँ पे शांति मिलता है। गाड़ी को खड़ा करके 2-4-10 मिनट आधा घंटा रेस्ट कर लो तो बहुत अच्छा बनता है। ये रहा आई लव चांचल, ये रहा आई लव चांचल। अब यहाँ से हमारी जो स्टोर है वो थोड़ा आगे जाके राइट ट्रैफिक पॉइंट पे ही है, मतलब उसमें खाली करने में बहुत दिक्कत होता है। चलो आज संडे, कोई बात नहीं है, फ़र्क नहीं पड़ेगा। ये रही हमारी ब्रांच फ्रैंक क्रॉस, तो चांचल का ट्रैफिक है। ये मेन बाज़ार चांचल, उस साइड है फल मंडी। ये हो गया मेन ट्रैफिक पॉइंट। उस पर अभी गाड़ी लगाना है, जहाँ टोटो खड़ी है उसके पास में। चलो पहले खाली करते हैं। चांचल अब खाली था और निकल चले अभी गाजल के तरफ। शामसी और मालदा इधर से ही निकलता है। देखो भाई, ये आम का जो है, दोनों तरफ आम का खेत है। इससे पहले भी आपको ब्लॉग में दिखाया था हमने। ये पूरा मालदा डिस्ट्रिक्ट पे ही है। चांचल, गाजल, हरिश्चंद्रपुर, मिल्की, अमृति, मोथाबाड़ी, सुरजापुर, जोधपुर, कलिया चौक, ये पूरा जो है आम का ही बाग है। पहुंच गए भाई गाजल बस स्टैंड। पास में ही अपना इमामी फ्रैंक क्रॉस है। अब यहाँ जो है लास्ट पॉइंट है, इसे खाली करते हैं, उसके बाद फिर चलेंगे। ये रही अपना इमामी फ्रैंक क्रॉस। अब बैक करते। ये रहा गाजल। चलो सारा काम तमाम। अब निकलते हैं सिलीगुड़ी के लिए, क्योंकि सारा जो है 6 पॉइंट उसको मैंने माल कंप्लीट कर दिया। और सिलीगुड़ी जाते हैं, जाते जाते तो मोटा मोटी रात हो ही जाएगा। तो अब देखिए अवतार करने का वो जो मौका है वो कहाँ मिलता है, तब तक के लिए करते हैं कंटिन्यू। इससे पहले जब मैं अवतार करता था, मैं बालूघाट से आने के बाद ये रास्ते से आता था जब, तो ये रहा पेट्रोल पंप, जो इंडियन पेट्रोल पंप दिख रहा है आपको, यहीं पे गाड़ी लगा के मैं अवतार किया करता था। मतलब पिछले साल का बात है। इस जगह पे हमने गाड़ी लगाता था और अवतार यही करता था। आज जो है, आज हमारी मालदा की ट्रिप है, तो हमने इतना देर, मतलब 2:30 बज रहा है अभी, और मैं इधर से भी निकल चुका हूँ। तो मेरे पास 2.5 घंटा, मतलब 3 घंटा भी मेरे पास पूरी है। तो मुझे 2.5 घंटा तक ही अभी चलाना है, क्योंकि आधा घंटा जो है मुझे थोड़ा अवतार को कटिंग वगैरह करवाना है। उसके बाद जो है थोड़ा नींबू पानी का शरबत वगैरह ये सब बनवाना है। तो भाई पहुंच गए थे कानकी पार करने के बाद, कुछ किशनगंज के आसपास का लोकेशन है। और अपना अवतार जो है यहीं पे हो गया कंप्लीट। अब यहाँ से चलते हैं कोई चाय की टपरी पे, चाय पीते हैं, उसके बाद फिर चलेंगे अपने घर। जो अपना आज की ट्रिप जो है इसको समाप्त करेंगे। तो कुछ इस तरह की लोकेशन है। ये HP पंप है और यहाँ जो है अपना गनी खड़ा है। यही इसी लोकेशन पे हमने अवतार किया था। इससे पहले भी पिछले साल भी मुझे याद आ रहा है, मैं यहाँ पे अवतार किया था। चलो आज भी यहीं पे अवतार खोल लिया गया, फिर चलेंगे, क्योंकि अवतार के बाद जो है चाय पीना बहुत ज़रूरी है। चलो चाय की दुकान पे। चलो भाई चाय पी के निकल गया अब हमने सिलीगुड़ी की तरफ। आज कोई था नहीं और दीपक था जो जिसके चाय दुकान है, उसी पे हम लोग 2-4 बातें किया और चाय पिया, निकल गए। क्योंकि विक्रम रहने पे थोड़ा
बातचीत और ज़्यादा होता है। 40 मिनट यहाँ पे हम लोग को इन्वेस्ट करना पड़ता है। तो आज विक्रम नहीं है बोल के ऐसे ही हम लोग चल रहे हैं, क्या किया जाए। विक्रम रहने पे 2 आदमी जो है हम लोग एक साथ चलते आते जाते हैं तो थोड़ा अच्छा लगता है। आज अकेला है तो अब तक यहाँ है 7:30 बज रहा है, और अगर विक्रम रहता है तो इस जगह पे हम लोग 12 बजे करीब चाय दुकान पे आते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह फाइनली अपने लोकेशन, अपने मुकाम, अपने घर पे सही सलामत सेफली पहुंच गया। अगर आपको मेरा ये ब्लॉग वीडियो किसी भी रीजन से पसंद आया हो, अगर पसंद आया हो तो लाइक, कमेंट, शेयर, सब्सक्राइब जरूर करके जाना। तब तक के लिए करते हैं ब्लॉग को यहीं पे एंड। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए करते हैं अल्लाह हाफिज़।